السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد محترم سامعین کچھ ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے پانچ منٹ تاخیر ہو گئی جس کے لیے معذرت آگے پچھلے سوموار کو بلوغ المرام کا درس ہوا تھا جو پہلا درس تھا آج یہ دوسرا درس آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں پچھلے ہفتے 7 حدیثیں پیش کی گئی تھی اس کتاب کی اور میں نے اس سے پہلے بھی یہ واضح کیا تھا کہ یہ بلوغ المرام ہمارے درینہ پیش آنے والے مسائل جو اس کے اندر جس کا حل موجود ہے اگر صحیح معنوں میں کوئی اس کا مطالعہ کر لے اور سن لے اور پڑھ لے تو ضرور اس کو بہت فائدہ ہوگا اور آگے چل کر کے بہت ساری پریشانیوں سے وہ بچ جائے گا۔ آج کل معاشرے میں بہت سارے سوالات جو آتے رہتے ہیں وہ سارے کے سارے سوالات انہی کے درمیان گھومتے ہیں، آپ غور کیجئے دیکھیے تو ضرور انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ حدیث نمبر 8، وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طہور اناء احدکم اذا ولغ فیہ الکلب ان یغسلہ 7 مرات اولاہن بالتراب۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طہور اناء احدکم کہ تم میں سے کسی کے برتن میں طہور اناء پاک برتن میں اذا ولغ فیہ الکلب جب کتا اس کے اندر منہ ڈال دے ان یغسلہ 7 مرات تو اس برتن کو 7 مرتبہ دھلنا ہے۔ اولاہن بالتراب، اولاہن یعنی ان میں سب سے پہلے، یعنی ان 7 میں سب سے پہلے مٹی سے دھلا جائے گا۔ اسے امام مسلم رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے اور امام مسلم رحمہ اللہ کے جو الفاظ ہے اس کے اندر ایک لفظ یہ بھی ہے فَلْيُرِقْهُ، چاہیے کہ اس کے اندر جو کچھ اس کو گرا دیں۔ وَلِلتِّرْمِذِي، اور ترمذی کے الفاظ اُخْرَاهُنَّ اور اُولَاهُنَّ بِالتُّرَابِ، اُخْرَاهُنَّ اور اُولَاهُنَّ یہ لفظ ہے، یا تو ان میں یعنی ان 7 مرتبہ میں آخری مرتبہ مٹی سے دھلا جائے یا پھر ان میں پہلی مرتبہ۔ تو آپ نے مسلم شریف کے الفاظ دیکھے، اس کے اندر اولاہن کا لفظ ہے یعنی پہلے مرتبہ مٹی سے دھلا جائے، اور جس میں اخراہن کا لفظ ہے وہ روایت ترمذی شریف کی روایت ہے، تو بخاری اور مسلم کو ترمذی پر ترجیح دی جائے گی۔ تو راجہ قول یہ ہے اور ترجیح یہ ہے کہ پہلی مرتبہ مٹی سے دھلا جائے گا۔ اب پہلی مرتبہ مٹی سے دھلنے میں کیا صرف مٹی دھلا جائے گا یا پھر لکوڈ صابن وغیرہ سے بھی؟ تو بہتر یہ ہے کہ مٹی کا استعمال کیا جائے، اس لیے کہ مٹی کے مقابلے میں کوئی چیز نہیں آتی ہے، مٹی وہ ساری چیزوں کو جذب کرنے والی ہے، تو مٹی سے دھلنا زیادہ حوت ہے۔ اگر دستیاب نہیں ہے تو لکوڈ صابن یا پاؤڈر جو بھی چیز استعمال کر سکے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اندر یہ کہا کہ 7 مرتبہ دھلنے، تو اس لیے کہ کتا اس کی نجاست اتنی زیادہ اس کے اندر پائی جاتی ہے، اس کے منہ کے اندر، اس کی زبان کے اندر، کہ جس سے کئی بیماریوں کا پھیلنے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ کتا جب لیٹرین کرتا ہے تو اپنے لیٹرین کو اپنی زبان سے صاف کرتا ہے، تو لیٹرین کے اندر کافی غلاظت ہوتی ہے اور کئی جراثیم ہوتے ہیں جو اس کی زبان پہ لگ جاتے ہیں، اور اس کی زبان پہ جو جراثیم لگتے ہیں وہ ہمارے برتن میں جائیں گے، تو جراثیم برتن میں آئیں گے تو ہمیں اس سے تکلیف ہوگی اور بیماری پھیلے گی۔ تو اس لیے اسلام نے یہ حکم دیا کہ 7 مرتبہ اس کو دھلا جائے، اور پہلی مرتبہ مٹی سے دھل کر کے اس کو صاف کر لیا جائے تاکہ پوری غلاظت ختم ہو جائے۔ اور فلیورق ہو کہا کہ اس کے اندر جو کچھ ہو اس کو گرا دے، جو بھی کچھ اس کے اندر پایا جائے وہ ساری کی ساری چیزوں کو گرا دیا جائے، چاہے وہ سوکھی چیز ہو یا گیلی چیز ہو، ہر چیز کو اس سے گرا دینا، یہی راجہ مسلک ہے۔ اور 7 مرتبہ دھلنا یہ بھی ضروری ہے کیونکہ حدیث کے ظاہر الفاظ ہیں، میں کسی اختلاف کی طرف اشارہ نہیں کرنا چاہتا۔ آگے دیکھیے حدیث 9 نمبر کی حدیث،
وعن ابي قتاده رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهره انها ليست بنجس انما هي من الطوافين عليكم. حضرت ابو قتاده حديث کے راوی انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلی کے بارے میں انہا لیست بنجس کہ وہ نجس نہیں ہے. انما ہی من الطوافین علیکم اس لیے کہ وہ تم پر چکر لگانے والی ہے, وہ تمہارے اوپر گھومنے والی ہے. یہ ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ کے الفاظ ہیں, اسے امام ترمذی نے اور امام ابن خزیمہ نے صحیح قرار دیا ہے. اس حدیث کا ایک سبب ورود ہے, میں نے پچھلے درس میں بتایا تھا کہ حدیث کے سبب ورود ہوتا ہے جیسے شان نزول قرآن کی آیت کے ہوتے ہیں ویسے اس کے سبب ورود ہوا کرتے ہیں. تو اس بات کو پیش کرنے کی وجہ کیا پیش آئی, حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ان کے پاس ایک وضو کرنے کے لیے ایک برتن میں پانی تھا, جب بلی آئی تو انہوں نے اس برتن کو ٹیڑھا کر دیا تاکہ اس کے اندر سے بلی صحیح طور پر پانی پی لے. حضرت ابو قتادہ سے پوچھا گیا ماجرا کیا ہے, کیا معاملہ, ایسا کیوں کیا؟ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس فرمان کو بتلایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بلی نجس نہیں ہے اور وہ تمہارے درمیان گھومنے والی ہے. تو طواف طواف سے ہے گھومنے والی, اور طواف انتہائی زیادہ گھومنے والی یعنی 24 گھنٹے میں بلی کا آنا جانا گھر میں لگا رہتا ہے, 24 گھنٹے میں کئی مرتبہ آنا جانا لگا رہتا ہے. تمام گھر میں تو نہیں لیکن اکثر گھروں میں ہوتا ہے, جن کے گھر میں ہوتا ہے وہ سمجھ سکتے ہیں اور جن کے نہیں ہوتا ہے شاید اس کو سمجھ میں نہ آئے. اور اس سے معلوم ہوا بلی کا جھوٹا پاک ہے اگر بلی منہ ڈال دے تو. اگر آپ کو پسند آتا ہے کھا لے پی لے, نہیں پسند آتا ہے آپ کو گند محسوس ہوتی ہے تو چھوڑ دے, لیکن اسے ہم یہ نہیں کہیں گے ناپاک نہیں کہیں گے بلکہ انسان کی طبیعت پر محمول کیا جائے گا. اگلی روایت 10 نمبر کی حدیث. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء اعرابی فبال فی طائفۃ المسجد فزجرہ الناس فنهاهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلما قضا بوله امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بذنوب من ماء فاحرق علیہ. متفق علیہ. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی وہ کہتے ہیں کہ ایک دیہاتی اعرابی شخص آیا, ایک اعرابی ایک دیہاتی آیا, فبال فی طائفۃ المسجد مسجد کے ایک کونے میں پیشاب کرنے لگا, فزجرہ الناس تو لوگوں نے اس کو ڈانٹا پھٹکارا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا روک دیا ان کو یعنی ان صحابہ کرام کو. فلما قضا بولہ جب اس نے پیشاب مکمل کر لیا یعنی پیشاب سے فارغ ہو گیا, امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بذنوب من ماء, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بالٹی منگائی جو پانی سے بھری ہوئی لانے کا حکم دیا. فاہ احرق علیہ پھر وہ بالٹی بھرا پانی اس پر ڈالا گیا اڈیلا گیا. یہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں کے اندر موجود ہے. دیکھیے اس حدیث سے کئی باتیں ملتی ہیں. ایک بات یہ ملتی ہے کہ بہت سارے لوگ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کئی مسائل سے ناواقف ہوتے ہیں, اور اگر انسان جب ابتدائی مسلمان ہوا ہے یا ابتدائی دین پر وہ آیا ہوا ہے تو وہ اس کو بہت سارے مسائل نہیں معلوم ہوں گے, تو انہیں بتانے اور سمجھانے کی کوشش کرنا چاہیے, ان پر بگڑنا اور غصے ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ہر کوئی ہر مسئلے کو جانتا ہی جانتا ہو. جیسے یہ عربی مسلمان ضرور ہو چکا تھا لیکن اس کو پتہ نہیں تھا مسجد میں پیشاب نہیں کیا جاتا. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ جب کوئی انسان پیشاب کر رہا ہو تو اس کو بیچ میں ٹوکنا نہیں چاہیے, روکنا نہیں چاہیے, چاہے چھوٹا بچہ ہی کیوں نہ ہو. عمومی طور پر گھروں کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ چھوٹے بچے جب پیشاب کرنے لگ جاتے ہیں تو گھر والے ڈانٹتے پھٹکارتے اور وہیں روکنے لگ جاتے ہیں, تو جس حالت میں وہ پیشاب کر رہا ہے اس کو اس وقت چھوڑ دیا جائے, بعد میں اس کو سمجھایا جائے بیٹا یہ گھر ہے یہاں پیشاب نہیں کیا جا سکتا جب بڑا ہو, اور انتہائی چھوٹا ہو تو وہ نادان ہے. اس نادانی کے اندر اس کو عادت بنانے کی کوشش کرنا چاہیے کہ ہم اس کو بیت الخلاء تک اس کا وقت دیکھ لے ٹائم دیکھ لے اس کو پہنچائے. اگر اس سے غلطی سے ہو جاتا ہے اس کو مارنا نہیں چاہیے ڈانٹنا بھی نہیں چاہیے بلکہ اس کو اپنی عادت میں چھوڑ دے. اگر انسان کو بغیر یعنی درمیان میں روک دیا جائے تو اس سے کئی بیماری پھیل سکتی ہے, اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا صحابہ کرام کو ان کو مت روکو مت پھٹکارو بلکہ اپنی حالت میں اس کو روک دو, اس کی حالت میں اس کو چھوڑ دو, بعد میں اس کو سمجھایا گیا.
और एक मसला मालूम हुआ कि अगर किसी जगह पर किसी ने पेशाब कर दिया, चाहे छोटा बच्चा मस्जिद में आया पेशाब कर दिया, किसी से पेशाब हो गई, तो एक बाल्टी पानी मंगा के उस पर डाल दिया जाए, उसको बहा दिया जाए। मसला ये कि आजकल बड़े बड़े कालीने बिछी होती है, तो वहां क्या किया जाएगा, पानी वहां बहा नहीं सकते हैं, तो क्या किया जाए, और उसको धुलने से नुकसान भी है। अगर मशीन हमारे पास है तो मशीन का इस्तेमाल किया जाए, नहीं है तो वहां पर थोड़ा सा पानी गिरा करके उसको गीला कर दिया जाए, ताकि उससे नजासत उसकी खत्म हो जाए, तो इंशाल्लाह इससे फर्क पड़ जाएगा। आइए आगे की हदीस देखा जाए, 11 नंबर की हदीस। وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احلت لنا ميتتان ودمان فاما الميتتان فالجراد والحوت واما الدمان فالكبد والتحال والتحال। दो रिवायत, इसके अंदर दो चीजें बयान की गई है, एक दो मुर्दे और दो खून। दो मुर्दे यानी वो दो ऐसे जानवर जो बगैर ज़बह किए हुए अपनी फितरी मौत मर गए हैं, वो हलाल जानवरों में से हैं, और फितरी मौत मरने के बाद भी वो हलाल है। जब कोई जानवर जो हलाल जानवर अगर बगैर ज़बह किए हुए अपनी फितरी मौत मर जाता है, तो वो मरने के बाद हमारे लिए हराम हो जाता है। जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير, कि तुम पर हराम किया गया है मुर्दा, दम और खून, मुर्दा और खून हम पर हराम किया गया है। तो दो तरह के जानवर ऐसे हैं जो फितरी मौत मरने के बाद भी वो हलाल है, और दो तरह के खून ऐसे हैं जो हराम होने के बावजूद भी हलाल है। हजरत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के रावी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए, हमारे लिए हलाल किया गया है दो मुर्दार और दो खून। फअम्मल मैततान, दो मुर्दार वो क्या है जो हमारे लिए हलाल किया गया है, फल जराद वलहूत, टिड्डी और मछली। टिड्डी अभी कुछ महीना पहले बहुत ज़्यादा हमारे हिंदुस्तान के अंदर फैल चुकी थी, पहले तो दर्स के अंदर समझाना मुश्किल होता था क्योंकि अरब के अंदर पाई जाती थी, और अभी अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान में चंद महीने पहले आई थी, गुजरात हरियाणा यूपी वगैरह कई इलाकों में इसका कहर पड़ा और ये चीज़ आई, और कई जगह पर नुकसान भी हुए, लेकिन इसको लोगों ने खाया भी। तो ये अगर मर जाती है तब भी हलाल है, और मछली, मछली पानी में अगर मर जाए अपनी फितरी मौत मर जाए तब भी वो हलाल है। अगर उसके अंदर कोई ऐसी चीज़ आ जाए कई दिनों से मरी हुई है, या किसी और वजह से यानी केमिकल वजह से मरी है, या जहर से मरी हुई है, तो उसका इस्तेमाल करने से गुरेज करना चाहिए। दमान, और दो तरह के खून जो हलाल है वो क्या है, एक है जिगर और एक है तिल्ली। तो जिस्म के अंदर दो चीज़ पाई जाती है, जिगर और तिल्ली, ये हलाल जानवर के अंदर जब ज़बह करके निकाला जाए तो दो तरह का खून ये जायज़ है। अब एक सवाल ये पैदा होता है, कुरान में अल्लाह ने कहा इन्नमा हर्रम अलैकुल मैतत वद्दम, कि तुम्हारे ऊपर हराम किया गया है मुर्दार और खून। फिर इस हदीस के अंदर ये बात बतलाई गई है कि दो तरह के जानवर और दो तरह के मुर्दार और दो तरह के खून हलाल हैं। तो बाज़ अहबाब के सत्य तकरार, लेकिन बज़ाहिर तकरार नहीं है, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लम ने अमूम के बाद एक खसूस पेश किया है। अमूम खसूस की एक बहस है जो इस उसूल है शरीयत के मसाइल को समझने का। तो कुरान का जो हुक्म है वो आम है, कुरान का हुक्म आम है कि तमाम मुर्दार हराम है, तमाम खून हराम है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लम ने ये फरमान और ये चीज़ हमें बतलाई कि दो तरह के मुर्दार और दो तरह के खून ये हलाल किए गए हैं, तो ये खास हो गया। और अल्लाह के रसूल सल्लम जो वही बात कहते हैं, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, क्या आप वही कहते हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से वही होती है, जिसे वही खफी कहा जाता है। तो ये बात भी अल्लाह के रसूल सल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन का ही फरामीन और हमारे लिए बताया, हलाल उहिल्लत लना, हलाल किया गया है, आपने हलाल नहीं किया बल्कि हलाल किया गया, अल्लाह की जानिब से हमारे लिए दो चीज़ हलाल की गई है, तो इससे कोई तकरार नहीं मिलता है। ये रिवायत हम मुसनद अहमद के अंदर मौजूद है, और इब्न माजा की रिवायत है ये, और उसके बाद ये कहा गया वफ़ी ज़ुअफ़न, इसके अंदर कुछ ज़ुअफ़ ज़रूर है। इस हदीस के अल्फाज में ज़ुअफ़ है, सनद में ज़ुअफ़ है, लेकिन अगर ये हदीस ज़ईब भी हो तो इसके कई एक अल्फाज दूसरी रिवायतों में मिलते हैं टिड्डी और ये इसके ताल्लुक से,
तो उन सारे के सारी रिवायत को जमा किया जाए तो यहां पर वह हदीस सेहत तक पहुंच जाती है। इस हदीस को इमाम अहमद बिन हंबल ने अब्दुल्ला को इसके अंदर सिका कहा है। इस हदीस का सनद मौकूफ़ होना भी सही है, मगर यह मरफू है, क्योंकि सहाबी का उहिल्लत लना कहना ये हुक्मन मरफू तस्लीम किया गया है, क्योंकि सहाबा रसूल ने जब अल्लाह के रसूल का फरमान बतलाया उहिल्लत लना, कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया हमारे लिए हलाल किया गया है, तो ये रिवायत मरफू हो मालूम होती है। और इसके अंदर ज़ौफ का हुक्म जो लगाया गया है वो किसी और रावी की वजह से इसके अंदर लगाया गया है, लेकिन दूसरे सनद से भी रिवायत मौजूद है जो रावी सिका है, तो इस एतबार से रिवायत सेहत को पहुँच जाती है। 12 नंबर की हदीस وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا وقع الذباب في شراب احدكم فليغمسه ثم لينزعه فان في احد جناحيه داء وفي الاخر شفاء। حديث کے الفاظ حضرت ابو هريره حدیث کے راوی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا وقع الذباب في شراب احدكم कि तुम में से किसी के पीने में कोई मक्खी गिर जाए, मशरूब में मक्खी गिर जाए, तो क्या करें? उस चीज़ को फल युग मिस हो, उसको उसके अंदर अच्छे से डुबा दे, उसके अंदर अच्छे से दाखिल कर दे, यानी मुकम्मल मक्खी को अंदर घुसा दे। सुम लियन्ज़ हो, फिर उसको निकाले। फ़इन्ना फ़ी अहदी जनाहैहि दाअन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि उसके एक पर के अंदर जो है दान बीमारी है, एक के अंदर बीमारी है। और फरमाया आगे वफिल आखिर शिफा अन, और दूसरे पर के अंदर शिफा है, यानी एक उसका जो बाजू है उसके अंदर बीमारी होती है, दूसरे के अंदर शिफा होती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके अंदर एक खासियत रखी है। हदीस बुखारी शरीफ के अल्फाज है, अबू दाऊद के अल्फाज है, और कुछ ज़्यादा किया अबू दाऊद की किताब में, वो ये है वह इन नहुयतकी बिजनाही अल्लज़ी फ़ी दा, और वो अपने उस पर को बचाती है जिसके अंदर शिफा है, यानी शिफा वाले पर को वो परिंद वो मक्खी बचा लेती है, तो शिफा वाले पर को बचाती है, इसलिए हुक्म दिया गया कि उसको अच्छे से अंदर में डुबो दिया जाए। तो जब अंदर डुबो दिया जाता है तो वो सारे के सारे जरासीम और जो उसने अंदर छोड़ा हुआ है वो सारा का सारा बाहर आ जाएगा, और वह जहर वाला जो हिस्सा है वो अपना जहर छोड़ा हुआ है तो दूसरा पर जो शिफा वाला है वो उस जहर को जज़ब कर लेगा और उसको ख़त्म कर देगा। उसके बाद इंसान अगर उसका उसकी तबीयत चाहती है उसे इस्तेमाल कर सकता है, अगर तबीयत नहीं चाहती है तो वो अलग बात है कि इंसान इस्तेमाल ना करें, वो अलग बात है। एक और रिवायत हज़रत वान अबी वाक़िद अल-लैथी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت। हज़रत अबी वाक़िद अल-लैथी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के रावी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मा कुतिया मिनल बहीमती, कि जो कुछ भी काट लिया गया हो बहीमा चौपाए से, वही हय्यतुन इस हाल में कि वो चौपाया जिंदा हो, यानी वो जानवर जिसके जिस्म से कुछ हिस्सा काट लिया गया वह जानवर जिंदा हो, फ़वा मैयत तो वो मुर्दे के हुक्म में हो जाएगा, यानी जब उसके जिस्म से कोई हिस्सा काट लिया गया वो मुर्दे वो काटा हुआ हिस्सा मुर्दे जानवर से काटे हुए के हिस्से में आ जाएगा। इसे इमाम अबू दाऊद ने नकल किया है और इमाम तिर्मिज़ी ने इसको हसन करार दिया है, और उनके लिए भी ये अल्फाज है। ये तरीका कार ज़माने जाहिलियत में हुआ करता था कि जिंदा जानवर के पीछे के हिस्से से कुछ चीज़ काट ले जाते और उसे काटने के बाद उसके गोश्त को खाते थे। तो जैसे एक जानवर जो मर चुका है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैतत वद्दम, कि मुर्दार तमाम के तमाम हराम है, तो जब किसी हलाल जानवर के जिस्म से कुछ लोटा निकाल दिया गया तो जैसे एक मुर्दार जानवर हराम है तो वैसे ही वो लोटा निकाला गया है वो भी उस मुर्दा जानवर के हुक्म में दाखिल हो जाएगा और उसको भी खाना हराम है, क्योंकि जब तक जानवर ज़बा ना किया जाए तब तक वो जानवर हलाल नहीं हो सकते हैं। वैसे ही अगर हलाल और ज़बा के बगैर किसी जानवर के जिस्म से कोई लोटा निकाला जाता है तो वो चीज़ हमारे लिए हराम हो जाएगी। इस हदीस को बाबुल मियाह के अंदर बयान किया गया, क्योंकि खाने पीने के ताल्लुक से कुछ बातें पेश की गई है इसी नज़रिए में और उसी के मातहत
इस हदीस को भी यहां पर बयान कर दिया गया है। ये बाब यहां पर बाबुल मियाँ जो पहला बाब था किताबुल गुमराम का, ये अख्ताम को पहुंचा। आगे जो बाब पेश किया गया है वो बाबुल आनिया, ये बाब जो है बर्तन के ताल्लुक से हैं। आइए उसको भी हम मुख्तसर देख लेते हैं, कुछ हदीसें हैं इसके अंदर। बाबुल आनिया बाब जिसकी वजाहत पहले हो पेश की जा चुकी है कि एक ही मसाइल की सारी हदीसें जिसके अंदर बयान की गई है, एक ही नौयत के सारे मसाइल जिसमें पेश किए गए हैं उसे बाब कहते हैं। आनिया इनाम की जमा है बर्तन। हजरत عن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة متفق عليه। باب الآنية کی پہلی حدیث اور اس کتاب کی 14 نمبر کی حدیث حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تشربوا في آنية الذهب والفضة کہ تم سونے اور چاندی کے برتن میں نہ پیو، سونے اور چاندی کے برتن میں نہ پیو۔ ولا تاكلوا في صحافها اور تم نہ کھاؤ سونے اور چاندی کے برتن میں، سونے اور چاندی کے پیالی میں یا پھر پلیٹ میں تم نہ کھاؤ۔ فانها لهم في الدنيا ولكم في الاخره، وہ ان کے لیے دنیا میں ہے اور تمہارے لیے آخرت میں ہے۔ उनके लिए मतलब उनके लिए कैसर किसरा और जो उस अल्लाह के रसूल के ज़माने में सहाबा इकराम के ज़माने में जो बड़े बड़े लोग माने जाते थे, ये उनकी तरफ इशारा किया गया है कि वो लोग जो सोने चांदी बर्तन में खाते हैं ये सारी की सारी चीज़ें उनके लिए दुनिया में हैं। और सहाबा इकराम से कहा जो अहले ईमान है और जो मुसलमान है जो अल्लाह पर यकीन रखते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं उन सारे के सारे लोग के लिए ये सारी चीज़ें ये आखिरत में हैं। उस बर्तन के अंदर अगर वजू का पानी रखा गया हो तो उसका क्या हुक्म है? उस बर्तन का जब इस्तेमाल हर एतबार से एक मोमिन और मुसलमान के लिए हराम है, वो सारी की सारी चीजें किसी भी एतबार उसका इस्तेमाल करना जायज नहीं है। ये पहले हदीस से मालूम हुआ। दूसरी हदीस बाब की जो 15 नंबर की हदीस है इस किताब की, وعن ام سلمة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يشرب في اناء الفضه انما يجرجر في بطنه نار جهنم متفق عليه۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہے، انہا حدیث کے راوی، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الذي يشرب في اناء الفضه، کہ جو شخص چاندی کے برتن میں پیتا ہے، انما يجرجر في بطنه نار جهنم، वो अपने पेट के अंदर अपने बतन के अंदर जहन्नम की आग को भरता है। बड़ी सख्त वईद आई हुई है। ये बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। इस हदीस में भी सोने चांदी के बर्तनों में खाने पीने की ममानियत आई है और ममानियत पर अमल पैरा ना होने वालों के लिए जहन्नम की आग की वईद है कि ऐसे लोग जहन्नम के ईंधन बने जा रहे हैं और उनके पेट के अंदर जहन्नम की आग भरी जा रही है। गोया कि वो जहन्नम की आग अपने पेट में भर रहे हैं जो इस्तेमाल करते हैं। 16 नंबर की हदीस इस किताब की, वान इब्न अब्बास रضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دبغ الاهاب فقد طهر، اخرجه مسلم وعند الاربعه ايما اهاب دبغ۔ आगे रिवायत हजरत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से हैं कि उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इज़ा दुबिगल इहाब फ़क़त तौर، जब किसी चमड़े को दिबागत दे दी जाए तो वो चमड़ा पाक हो जाता है। अब दिबागत देना चमड़े को कैसे होता है? चमड़े को दिबागत देना यह है कि उसके अंदर जो गंदगी लगी हुई है उन सारी गंदगियों को मसाला जात लगा करके, जैसे पहले के ज़माने के अंदर नमक और कुछ मसाले बना करके उस चमड़े को साफ़ किया जाता था, साफ़ कर उसको सुखा करके उसका इस्तेमाल किया जाता था।
और आज के दौर में भी चमड़े के बहुत सारी चीज़ हम जैकेट ठंडे पहनते हैं और बहुत सारी चीज़ें बनती है, पर्स हो गया, लेदर के जितने सामान चमड़े से बनते हैं वो सारे के सारे जानवर के चमड़े से होते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, यानी दिबागत के बता रहा था मैं कि आज के दौर में जो अद्वियात बनाए जाते हैं, जो केमिकल वगैरह इस्तेमाल किया जाता है, तो वो सारे केमिकल अगर नुकसानदेह नहीं है तो उन सारे केमिकल को लगा करके चमड़े को साफ करने का नाम ही दिबागत देना है। तो उसके अंदर गंदगी जो लगी होती है वो सारी गंदगी को जब साफ कर दिया जाए तो वो चमड़ा पाक हो जाता है। इसे मुस्लिम शरीफ ने नकल किया है और ये रिवायत अरबा जो आपके सामने इससे पहले एक हदीस पेश हुई है जिसमें वजाहत की गई थी कि अरबा से कौन लोग मुराद है, तो वहां पर आपके सामने पेश हुआ कि अरबा से मुराद चार किताब, वो आपने इससे पहले भी इसको वजाहत के साथ सुना और पढ़ा और आज भी मैंने बताया था वो चार रिवायत की किताब यह है, अबू दाऊद, नसई, तिरमिज़ी और इब्ने माजा, इन चारों के अंदर इस हदीस को नकल किया गया है। यानी और ये चार किताब के मुसन्निफीन ने अय्यमा इहाबिन दुबिगा वजाहत दी गई है कि जो भी चमड़ा भी रंगा जाए, यानी जो भी चमड़ा जिसे दिबागत दी जाए वो पाक हो जाता है। यानी अगर वो जानवर मुर्दा हो या फिर ज़बह किया गया हो, यानी ऐसा जानवर जो अपनी फितरी मौत मरा हुआ है, उस फितरी मौत मरने वाले जानवर का भी चमड़ा उतार करके उसको दिबागत दे दी जाए तो वो पाक हो जाता है। अगर ज़बह किया हुआ जानवर है उस जानवर के चमड़े को लिया जाए तब भी वो क्या है, पाक हो जाता है। इस रिवायत से हमें क्या मालूम हुआ कि चमड़े का इस्तेमाल करना उसको दिबागत देने के बाद हर एतबार से उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे रिवायत 17 नंबर की, वान सलमत इब्न अल मुहब्बिकी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دباغ جلود الميتة طهورها। हदीस हजरत सलमा बिन अल-मुहब्बिक रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिबाग जुलूद अल-मैतती, कि मुर्दा जानवर के चमड़े को दिबागत दे दी जाए तहूरुहा, तो वो भी पाक हो जाता है, वो भी पाक हो जाता है। ठीक है, तो मैंने इससे पहले हदीस में वजाहत कर दी कि कोई ऐसा जानवर जो अपनी फितरी मौत मर चुका है उसका उसके चमड़े को भी अगर हम इस्तेमाल बनाना चाहे ला सकते हैं। वो सहाब इब्न हिब्बान, इस हदीस को इमाम इब्न हिब्बान ने सही करार दिया। 18 نمبر کی روایت وعن میمونة رضی اللہ تعالی عنہا قالت مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بشاة یجرونها فقال لو اخذتم اهابها فقالوا انها میتۃ فقال يطهرها الماء والقرض اخرجہ ابو داؤد والنسائی۔ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا حدیث کی راوی، उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बकरी के पास से गुजरे जिससे लोग घसीट रहे थे। फ़क़ाला, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, लो अख़ज़ तुम इहाबहा, कि अगर तुम इसे ले लो, काश कि तुम इसकी खाल ही उतार ली होती, तुमने इसकी खाल यानी इसका चमड़ा उतार लिया होता। तो लोगों ने कहा, इन नहा मैतातुन, ये तो मर चुका है जानवर। फ़क़ाला, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, युतहिरुहा अल्मा वल क़र्ज़ु, उस मुर्दार जानवर के चमड़े को भी पानी और बेर के पत्ते पाक कर देते, यानी बेर के पत्ते से को पानी में गर्म करके उसको अगर चमड़े को साफ किया जाए तो वो चीज़ पाक हो जाती है। तो इससे मालूम है दिबागत देने के लिए एक बेर के पत्ते के पानी बना करके दिबागत देना, ये भी एक तरीका है। 19 नंबर की हदीस, वान अबी सअब خشني رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله إنا بأرض قوم أهل كتاب أفنأكل من آنيتهم قال لا تأكلوا فيها إلا أن لا تجدوا غيرها فاغسلوها وكلوا فيها। حديث کے راوی حضرت ابو صالبہ رضی اللہ تعالی عنہ کے راوی کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، इन्ना बि अर्ज़ क़ौमिन अहल किताब، कि मैं एक ऐसी ज़मीन में रहता हूँ जो अहल किताब
कि कौम की ज़मीन है, यानी अहले किताब वहाँ रहते हैं, यानी यहूद नसारा, अहले किताब ईसाई और नसरानी। अफना गुलफी आनियतीम, क्या हम खाएं उनके बर्तन के अंदर? काला तो अल्लाह रसूल का ला तकुलू फीहा इल्ला अल्ला तजिदू गैरहा, तुम ना खाओ उनके बर्तन के अंदर मगर ये कि तुम न पाओ उसके अलावा कोई बर्तन, यानी अगर वहाँ पर तुम्हें कोई और बर्तन ना मिले, फ़गसिलू हा तो आगे फरमाया उसको धुल लो, यानी उनके बर्तन को अच्छे से पहले धुल लो, वकुलू फीहा और उसको धुलने के बाद उसमें अगर खाना चाहो तो खा सकते हो। ये बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। तो इस हदीस के अंदर ये बताना मकसूद है अगर ना मिले तो मजबूरी के तौर पर उनके बर्तन के अंदर खाएं, लेकिन उसके बर्तन को ज़रूर धुल लिया करें। हिंदुस्तान के इस माहौल के अंदर ये हमारा मामला हिंदुओं से पड़ते रहता है, हम उनके वहाँ जब जाए उनकी दुकान पे भी जाए तो ये एहतियात करना चाहिए। अमूमी तौर पर हम उनके होटलों में चले जाते हैं, उनकी दुकानों में चले जाते हैं, उनके घर में भी चले जाते हैं, तो जिस बर्तन में खाना अगर वो दे रहे हैं उन बर्तन को धोने का एहतमाम करें। भले कोई आपको बुरा समझे, कुछ भी समझे, आपका स्टेटस गिर जाए, लेकिन आप ये ज़रूर एहतियात करें कि उस बर्तन को अपने हाथ से एक मरतबा धुल लें, इसलिए कि हो सकता है कि उन्होंने उसके अंदर कुछ हराम की इस्तेमाल की हो, यानी शराब नोश किया हो, या फिर कोई हराम का जो हमारे लिए हराम है खाना उसका इस्तेमाल उसके अंदर किया हो, या कोई भी चीज़ के अंदर हो सकता है, या फिर कोई इश्तबा पैदा हो सकता है, या फिर कुछ भी आ सकता है अपने जहन के अंदर, तो इस वजह से बेहतर ये कि उस बर्तन को धुल लिया जाए। हजरत वान बीस नंबर की हदीस, वान इमरान इब्न हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه توضؤوا من مزادة امرأة مشركة. حضرت عمران بن ميمون رضي الله تعالى حضرت عمران بن حسين رضي الله عنه روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب صحابہ کرام توضؤوا من مزادة امرأة کہ ایک عورت امرأة مشرکہ مشرکہ عورت کے مشکیزے سے وضو بناتے ہیں, यानी कि ऐसी औरत जो मुशरिका है इस मुशरिका औरत के बर्तन से वजू बनाया। इस रिवायत को बुखारी मुस्लिम ने रिवायत किया है और यह हदीस लंबी रिवायत है जिसका टुकड़ा यहाँ पर पेश किया गया है। तो हमारे लिए इतना ही समझने काफ़ी है कि अगर किसी मुशरिका या फिर किसी गैर मुस्लिम औरत के बर्तन में भरा हुआ पानी अगर हमें मैसर हो जाए वजू बनाने के लिए तो हम उसके पानी से वजू बना सकते हैं, लेकिन एक चीज़ ये है कि हम वहाँ पर यह कन्फर्म कर लें कि ये पानी बिल्कुल सही सालिम है, उसके अंदर किसी तरह की कोई गंदगी नहीं गिरी हुई है, तो उसको ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक बात कि वो मशकीज़ा जो बनाया गया है वो चमड़े का बनाया गया मशकीज़ा, चमड़े का बनाया मशकीज़ा उसको दिबागत दिया गया हो, वो दिबागत दिया गया मशकीज़ा हो, यानी खाल को साफ सुथरा कर लिया गया हो और उसके अंदर पानी भरा गया हो, तो उसका इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं। और एक चीज़ ये मिलती है कि मुशरिकीन के बर्तन जो है वो पाक ज़रूर है, पिछले हदीस में साफ ना हुक्म आया है, वो इसलिए आया है, दोनों में तकरार नहीं है, बल्कि इसलिए आया है ताकि उसकी सफाई हो जाए और आपको इश्तबा आपसे दूर हो जाए। 21 नंबर की हदीस, वान अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अन्न क़दह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनकसर फत्तख़ज़ मकान अश्शअबी सिलसिलतुन सिलसिलतुन मिन फिज़्ज़तिन अख़रजहु अल-बुख़ारी। अनस हदीस के रावी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से पेश किया, वो क्या है कि अनस रज़ी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं कि अन्ना कदह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्तन इनकसर टूट गया, यानी थोड़ा सा टूट गया, फत्तख़ज़ मकान अश्शअबी सिलसिलतन मिन फिज़्ज़ा के जो बर्तन का हिस्सा जहाँ थोड़ा टूटा हुआ था तो उस जगह पर चांदी से उसको सिल दिया गया, यानी उसके अंदर चांदी के जरिए से वेल्डिंग लगा दिया गया, उसको बंद कर दिया गया। यह हदीस बुखारी मुस्लिम की रिवायत है। इस हदीस की दलील यह है कि ऐसी इससे पहले सोना चांदी के बर्तन में खाना हराम करार दिया, लेकिन यहाँ पर उसका टूट जाने पर चांदी के जंजीर से उसको सिल दिया।
अगर जरूरियात पेश आ जाए और कोई मकसद के लिए अगर थोड़ी सी चांदी इस्तेमाल कर ले तो जायज है। अगर उसके अलावा कोई चीज ऐसी है जिससे वो बर्तन जोड़ा जा सकता है तो उससे जोड़ा जाए, अगर नहीं है और वही चीज जोड़ने में इस्तेमाल होती है तो उसको इस्तेमाल किया जाए और जोड़ा जा सकता है। लेकिन अगर आज के दौर में कोई और भी तरीका, आज तो बहुत सारे तरीके आ चुके हैं, बर्तन टूट गया तो उसको दोबारा जोड़ा भी जा सकता है और बहुत सारे तरीके आजकल आ चुके हैं, तो इस दौर में अगर चांदी का इस्तेमाल ना किया जाए तो बेहतर है। और आम जो तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं हलाल और जायज तरीके, उसका इस्तेमाल करके उस बर्तन को जोड़ा जाए। हाँ, बकदर जरूरत और मजबूरी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और एक बात यह है कि उसके अंदर तकब्बुर किबर गुरूर ना हो, किबर गुरूर अगर नहीं है और इस तरह से अगर इस्तेमाल थोड़ा सा इस्तेमाल किया जाता है तो उसके अंदर कोई हरज नहीं है, जायज है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ ये बाबुल इनाया दूसरा बाब भी आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से मुकम्मल हो चुका। अब कल इससे बाद जो अगले हफ्ते इंशाअल्लाह जब हम दर्स पढ़ेंगे तो दर्स होगा और पढ़ेंगे बुलग़राम का, तो उसके अंदर तीसरा बाब इस किताब का बाबू इज़ालत नजासा व बयानिहा, कि नजासत को ख़त्म करने का बाब और उसका बयान के तालुक़ से इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। एक किस हदीस अल्हम्दुलिल्लाह इस किताब की मुकम्मल हो चुकी है, आगे इंशाअल्लाह ज़रूर अगला दर्स पेश किया जाएगा। अगर किसी अहबाब को कोई पूछना करना है, कोई सवाल करना है तो वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है, इंशाअल्लाह आगे अगले सबक में उसका जवाब भी पेश किया जाएगा और कोई अगर इश्काल है उसको भी पेश किया जाएगा। और एक बात मैं बता दूं कि इस किताब को पढ़ाते हुए मैं इख्तलाफ की तरफ नहीं जा रहा हूं, कोई इस तरफ ना आए और कमेंट बॉक्स के अंदर इख्तलाफ का तस्करा ना करे या फिर कहीं तस्करा ना करे, और इख्तलाफ हर मसाइल के अंदर होते हैं, मैं इस चीज़ को आपके सामने पेश करना नहीं चाहता। यहाँ मैं इंशाअल्लाह जो राज मसलक है, राज बात है, राज कौल है, वही पेश करके मैं आगे बढ़ रहा हूँ, क्योंकि इख्तलाफात जितने पेश किए जाएंगे उतना ही ज़्यादा यहाँ पर मामला बढ़ता जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पर इख्तलाफ से गुरेज किया जा रहा है और एक राज मसला की तरफ आपको इशारा कर दिया जा रहा है और कुछ मसाइल बता करके आपके जहन को बिल्कुल खालिस जहन होकर के आप है तो उसके अंदर कुछ खालिस और वाज़े अंदाज में बातें पेश की जा रही है। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को समझने की तौफीक फरमाए और उसका अमल की तौफीक फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।